अरे वाह दोस्तों, आज हमारे पास जेसीबी है। वाह, कितनी प्यारी है ये जेसीबी। ओह यस, इस पे तो सुपरमैन खड़ा है दोस्तों। चलो इसको सुपरमैन को उठाते हैं। इसे रिमोट कंट्रोल से उठाते हैं सुपरमैन को। अरे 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 वाह, अब इसे आगे ले जाते हैं। आगे चलो, आगे चलो, आराम से आराम से आराम से। अरे ये तो अटक गई दोस्तों। अरे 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 अरे, चलो इसको पीछे लाते हैं। ओह नो, ये तो पीछे भी नहीं जा रही। चलो इसको रख देते हैं। चलो इसको यहाँ रख देते हैं, यहाँ रख देते हैं, यहाँ पर रख दिया इसको। ओह वाह, मेट्रो बस 48 इंडिया गेट दोस्तों, ये तो दिल्ली जाएगी। चलो इसको दिल्ली पहुँचाते हैं। दिल्ली पहुँचाएंगे इसको। इसको बैक स्लाइड करेंगे और इसको यहाँ रखेंगे। अरे वाह, ये तो कितनी तेज चल रही है दोस्तों। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए। ओह वाह, लेकिन ये हिलक रही है, इसके अंदर टकरा रही है। चलो इसको भी यहाँ रखते हैं। और ये क्या, ये तो एक ट्रांसफार्मर है। तुम यहाँ क्या कर रहे हो मेरे नन्हे दोस्त? तुम्हें यहीं रहना चाहिए। ओह वाह जंबो, चलो जंबो को चलाते हैं। चलो दोस्तों, एक काम करते हैं, बस को यहाँ रख देते हैं और जंबो को चलाते हैं। जंबो को चलाते हैं। जंबो नहीं चल रहा। ओ जंबो तो गिर गया दोस्तों। इसकी प्यारी कितनी आवाज़ है, आप सुनिए इसकी आवाज़ कितनी अच्छी है। वाह, कितनी प्यारी आवाज़ है इसकी। चलो इसको यहाँ रखते हैं। अरे ये शिट, ये तो गिर गया। चलो इसको यहाँ रखते हैं और बस को यहाँ रख देते हैं इसके पीछे। फिर गिर गया दोस्तों। चलो इसको यहाँ रख देते हैं। ठीक है, ये अच्छा लग रहा है। चलो, और ये क्या, ये आपने देखा, ये तो डांसिंग डक है दोस्तों। और हाँ, ये देखिए इसका क्यूट सा बेबी कितना अच्छा लग रहा है दोस्तों। वाह, चलो इसको भी यहाँ रख देते हैं, रख देते हैं इधर। ये यहाँ पर अच्छी लग रही है। और ये क्या, ये तो पेंगुइन है। चलो इसको खोलते हैं। ये तो स्कोप है। वाह वही वाह, कितना प्यारा है ये। देखो इसके अंदर कुछ दिखा आपको। वाह, ये तो मिरर है। चलो इसको बंद करके यहाँ रख देते हैं। और ये क्या, ये तो बंदर है। चलो बंदर की चाबी भरते हैं। चलो इसको यहाँ रख देते हैं। चलो, और ये क्या, अरे ये देखो दोस्तों, ये तो आप हो। ये तो छोटा सा बच्चा है आपके जैसा एकदम। कितना क्यूट बच्चा है ये देखिए, ये देखिए इसके आगे घोड़ा है। चलो इसको चलाते हैं। टक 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 टक। अब इसे यहाँ रख देते हैं। चलो दोस्तों, और देखते हैं हमारे पास क्या है। और देखते हैं हमारे पास क्या है। हमारे पास अब, चलो दोस्तों, बाय बाय।